हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम डॉक्टर विरागी एंड आज इस वीडियो में कफ एंड कोल्ड की एक होम रेमेडी मैं बताने वाली हूँ जो कि हम मस्टर्ड ऑयल यूज करके बनाएंगे। उसमें हम डालेंगे गार्लिक की कलियां, उसके बाद अजवाइन डाल सकते हैं, मेथी सीड्स, ये सब चीजें आप डालेंगे उसमें तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है, बॉडी को जो है वो गर्म देगा। वीडियो के एंड में मैं ये बताऊंगी कि ये लगाने के बाद भी आपको क्या क्या चीजें का ख्याल रखना है, बिकॉज ये लगा के सिर्फ ऐसे ही नहीं छोड़ना है, कुछ कुछ चीजें जो है वो दिमाग में रखनी है ताकि वो और अच्छे से काम करे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं 4 से 5 कलियां मैंने गार्लिक ली है, एक बड़ा चम्मच अजवाइन लिया है और एक छोटी कटोरी मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। अभी गार्लिक को जो है हम छोटे छोटे पीसेस में काट देंगे। और एक चीज़ मैं इम्पॉर्टेंट बताना चाहूँगी इसमें ये है कि आप मेथी सीड्स जो है मैंने मेंशन किया था पहले, वो कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, वरना अगर नहीं डालेंगे भी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें मैंने मेथी सीड्स नहीं लिया है। अब बस एक कटोरे में आप मस्टर्ड ऑयल डालिए, उसको गरम कीजिए थोड़ा टाइम। जैसे ही वो थोड़ा गरम हो जाए उसमें आप गार्लिक डाल दीजिएगा। गार्लिक को आप प्रॉपरली हिलाइए और उसे तब तक हिलाइए जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन कलर नहीं हो जाएगा, तब तक आपको उसे फ्राई करना है उसमें। इसके बाद जैसे ही वो अपना कलर चेंज कर देता है उसमें आप डाल सकते हैं अजवाइन। अजवाइन को भी बस अच्छे से हिलाना है एंड प्लीज़ मेक श्योर कि ये मीडियम फ्लेम में ही रहे, बिकॉज़ जलने के चांसेस हो सकते हैं, तो इसे धीमी आंच में ही करना अच्छा है। बस आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से पक गया है, अच्छे से इसने अपना कलर चेंज कर दिया है। ठंडा होने दीजिए मिक्सचर को। जैसे ही ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा उसे आप फिल्टर कर दीजिए एक एयर टाइट कंटेनर में। मैंने इधर ग्लास कंटेनर लिया है, आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले सकते हैं। क्वांटिटी आप देख सकते हैं मैंने कितनी कम ली है और ये हो गया मस्टर्ड ऑयल रेडी। जब भी आपको लेना है बस थोड़ा सा हल्का गर्म करके आप अप्लाई करिए। जैसे आपने देखा कि बहुत ही कम क्वांटिटी में मैंने ऑयल बनाया था, बिकॉज मेरे पास ऑलरेडी बना हुआ था एंड मैं जिस जगह पे रहती हूँ वहाँ पे इतनी ठंड नहीं रहती है। बस आपके लिए मैंने ये ऑयल बनाया था ताकि आपको ये हेल्पफुल रहे। एंड जो चीज़ें हमें ख्याल रखनी है वो है कि ये ऑयल को आप चेस्ट पे लगा सकते हैं एंड पैरों के तलवे पे लगा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा काम करेगा। एंड बैक पे लगाना। अब ये लगाने के बाद ये चीज का ध्यान रखना है कि एसी फैन वगैरह सब बंद रहना चाहिए एंड बच्चों को ढक के रखना है, कहाँ से भी एक्सपोजर नहीं रहना चाहिए हवा से, ताकि ये और अच्छा काम करे। ये चीज का आप ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट है कि ये लगाने के बाद आपको नहलाना नहीं है बच्चे को। आप ये कर सकते हैं कि जब भी बच्चा सोने वाला हो, जैसे कि सुबह या दोपहर में वो सो रहा है, तभी आप लगा के उसे अच्छे से ढक के आप तब लगा सकते हैं। एंड नेक्स्ट है कि रात को सोने से पहले आप लगा सकते हैं। ये क्या करेगा, गर्माहट देगा बॉडी में एंड जो भी म्यूकस है, जो भी कोल्ड एंड कफ जो हुआ है बच्चे को, वो पॉटी के फॉर्म से वो निकल के वो ट्रीट कर देगा एंड धीरे धीरे वो ठीक हो जाएगा। ये चीज का आप जरूर ख्याल रखिएगा। आई होप आपको ये पसंद आया होगा एंड अगर पसंद आया एंड आपने ये फॉलो किया और अच्छे रिजल्ट्स आए तो प्लीज वापस इस वीडियो में आके कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको कैसे लगा। Thank you so much for watching Viragi's creation. Happy parenting and happy winters. Stay tuned for more videos.